अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की रेसिपी जो है वो है चाय। तो चाय तो सभी घरों में बनाते हैं, लेकिन क्यों ना इसमें ऐसी चीज़ ऐड कर लें जिसमें आप लोग सर्दियों में नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश और खांसी से महफूज रह सकें। तो चलें, आज मैं आपको बताती हूँ कि चाय में कौन सी चीज़ें डालें जिनसे हम सर्दियों में महफूज रह सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 2 कप दूध और 1 कप पानी जो है वो हमने एक पैन में डाल के चूल्हे पे रख दिया है। तो जो चीज़ें हमने ली हैं वो है सौंफ, हाफ़ टी स्पून छोटा पीस अदरक का, 1 चुटकी दालचीनी और 2 इलायची। दूध हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें पत्ती ऐड करेंगे। पत्ती यहाँ पे इसलिए पहले ऐड करनी है ताकि अगर हम वो अपनी चीज़ें डालेंगे तो उससे दूध फट ना जाए। थोड़ा सा बॉयल आने तक वेट करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें अपनी जो चीज़ें हैं वो ऐड कर देंगे। अब चाय को अच्छे से पकाएंगे। दोस्तों, चाय को हमने अच्छे से पकाना है ताकि हमने इसमें जो चीज़ें ऐड की हैं उनका असर जो चाय में अच्छे से चला जाए। आप देख सकते हैं चाय का कलर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कितना मज़े का आ रहा है। दोस्तों, ये चाय ना सिर्फ पीने में मज़े की है बल्कि इसका जो फ़ायदा है वो भी बहुत ज़्यादा है। फ्रेंड्स, देखें चाय का कलर जो है वो कितना मज़े का है। चीनी ऐड करेंगे। आप अच्छे से हिलाएंगे ताकि हमारी चीनी मिक्स हो जाए। तो दोस्तों, हमारी चाय रेडी है। आप देख सकते हैं, देखने में बहुत मज़े की है, कलर भी बहुत अच्छा आया है और पीने में भी मज़े की होगी। और इसका फ़ायदा जो हमें सर्दियों में बहुत है, हमें नज़ला ज़ुकाम खांसी से बचाएगी। तो इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।